अच्छा लूज रखिए, लूज। तमा देखो पड़ाई। हाँ आराम से रिलैक्स, बस। मुंडो सीधा, देह लूज, देह मुंडो सीधा, लंबा सांस लियो, छोड़ो, आउट करे, लंबा सांस लियो, सांस, मुंडो सीधा, मुंडो सीधा, लंबा सांस, लूज, लूज, छाड़ दियो, लूज, छाड़ दियो, छाड़ दियो, छाड़, बुलंद, जोर जोर, आउट करे, छोड़ो, आउट करे, उठा का सब बेले उठा गोड़ राति आंकर लेग लेंथ देखंतु, देखंतु गोटे गोड़ छोट होइछि, एई गोड़टा टाणी नउछि, लंबा सांस लियंतु, छाड़ंतु, अब लंबा सांस लियंतु, छाड़ो, अब तो ऊपर ऊपर उठ जाओ, ऊपर देहटा पूरा देह ढीला रखंतु, फटेरा बुली दरता अब करे ढीला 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 ढीला, हाँ ହେଲା ଲେଭେଲରେ ଆସିଗଲା, ଏଇ ଦୁଇଟା ଖଣ୍ଡ ଗୋଟେ ଜାଗାକୁ ମିଶିଲା, ଗୋଟେ ସୂତା ତଳକୁ ଥିଲା, ଠିକ ଅଛି ସେଲେ ମତେ ଟିକେ ରହୁଛି ନା ଏଇ ତ ଲେଭେଲରେ ଆସିଲା, ଠିକ ହେଲା। हाल तो कड़ काला के गोड़ा हाथ छाड़ दियंतु, देखंतु देखंतु गोटे साइड उठू नहीं, এই সাইড বুলি যাচ্ছে, ହେଲା এপଟେ উঠୁଛି କି ନା এই সাইড ବୁଲି ଯାଉଛି, ଏଟାକୁ ସେଟ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଏପଟେ ମୁଣ୍ଡ କରନ୍ତୁ, ସେପଟେ ଗୋଡ଼ କରନ୍ତୁ, ଲୁଜ୍, लंबा सांस नियंतु, छाड़ दे, लूज कर दियंतु, लूज एकदम छाड़ दियंतु, लूज छाड़ दियंतु, बुली जाउथले ना, बुलुछ एटा बुली जाउथले ना, अब टिके रहिछि, लूज, लूज छाड़ दियंतु, लूज, लूज, लंबा सांस, छाड़ंतु, अपरे लंबा सांस, छाड़ंतु, बस बस पड़ जी कि पड़िबेनि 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 लूज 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 पूरा छाड़ दियंतु, देह छाड़ दियंतु, लूज लूज, आउथरे आउथरे, लंबा सांस लियंतु, छाड़ंतु, आउथरे जोर जोर, आउथरे, लंबा सांस लियंतु, छाड़ंतु,
लूज लूज लेकिन फुटटा आगे मत हमारी ସେଟା କିଛି ନାହିଁ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବ। ଆଚ୍ଛା ଏବେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଗୋଡ଼ ଟେକିଲେ ସିଧା ସିଧା ଗୋଡ଼ ସିଧା କରନ୍ତୁ। ଗୋଡ଼ ସିଧା ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଗୋଡ଼ ଉଠାନ୍ତୁ। ସିଧା ସିଧା ଉଠେଇବେ ସିଧା ସିଧା ଉଠେଇବେ। ହଁ ଦେଖନ୍ତୁ କେଉଁଟା ଭାରି ଲାଗୁଛି କେଉଁଟା ହାଲକା ଲାଗୁଛି। ତଳକୁ ରଖନ୍ତୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଉଠାନ୍ତୁ। ଦେଖନ୍ତୁ କେଉଁଟା ଭାରି ଲାଗୁଛି କେଉଁଟା ହାଲକା ଲାଗୁଛି। ସେଇଟା टाइट लगुच यानी लेफ्ट साइड गोड़ आपको टाइट लगुच ठीक ना। अच्छा ठीक अच्छे लंबा लंबा सांस कौटा हल्का आगुठू केमती पूरा हल्का टाइट लगुच ना आगुठू टिके कमिला कमिला तो अच्छा ठीक अच्छे पूरा बॉडी वेट ऊपर छाड़ देवे हैं छाड़ दे पाथरे पाथरे हैला मुंड बुलोनी तो हाँ लंबा लंबा सीधा मुआड़ को आसंतु आपट सेपट जामतु हाँ को जगह से जगह बताऊँ हाँ से पूरा आपण को पूरा बेकरू पर्यंत पूरा टाणी देखु केमती लगुच पूरा बुलंतु नॉर्मल ब्रीथ नियंतु सांस नहीं कि आराम रे चलंतु फ्री लगुच हाँ से जगह कौन केमती लगुच कि हाथ रखु स्ट्रेट बसंतु आप स्ट्रेट बसी ना हाँ लूज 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 रखु ये हाथ रखु लूज कोड कानटा लेफ्ट साइड करते राइट साइड केबे ये 5 6 7 वर्ष ठीक है वो पर्दा बड़ होइला तो ठीक केमते लागुची एबे जो बेकर आपण कहउतले ना हाड़टा केमते लागुची ठीक है गला तो से हाड़ ऑप्टिकल नर्व गोटे थिला आपणकर जेते मु आपण स्ट्रेचिंग करना ना ए जगह टिके टाणा हे हां आपण सांस टाके रोकी दउछंती ना आपण बारंबार कहउची सांस छाड़ंतु रोकी दउछंती हला एबे छिड़ाई जानतु चलंतु चेट को साइड कर दियो देखो काटुची नियंतु एबे कहंतु केमते लागुची आग अपेक्षा केते आराम मिलला कोन हैला डिटेल्स भाबे कहंतु आगो बुझे भल लगुच बसंतु ठिया हंतु शाबाश 100 रे केते कहबी एबे 50 60 70 40 50 50 यानी 50% आपन को आराम मिली 50% एपर्यंत रही कौन भारी भारी लगुच गोड़टा हल्का लगुच आउ असुविधा लगुनि एबे आपन किसी एक्सरसाइज बतईदेवी किसी डाएट बतईदेवी कौन खाइबे न खाइबे सेगुड़ा आपन को कंटिन्यू फॉलो करिया पड़ो ठीक अच्छे आपन बसंतु से चेयर रे बर्तमान मु आपन को एडजस्टमेंट कली केनते लागुची भल लागछ 15 वर्ष एटा फर्स्ट सिटिंग है नहीं फर्स्ट सिटिंग रे आपन कहउछथि 50% आपन को आराम मिली तो जे फर्स्ट सिटिंग रे आपन को एटा आराम मिलला
तो आपको आउ थरे गोटे सिटिंग लगी पारे किसी एक्सरसाइज आपको बतईदेवी आउ किसी डाइट बतईदेवी जो गुड़ा को आपको फॉलो करिया पड़ो जदि सेमती आपन फॉलो कले तो हुए तो आपको दरकार न भी हो पारे हाँ किंतु जदि फॉलो न करिवे तले दरकार हो पारे बाबू तुम तो जिम करूछ तो जिम रे ए कायरोप्रैक्टिक ऊपर किसी तमर सेठी डिस्कस हुए कोन स्ट्रेचिंग एटा स्ट्रेचिंग विथ एडजस्टमेंट मैनिपुलेशन स्ट्रेचिंग विथ मैनिपुलेशन माने स्ट्रेचिंग भी होला एवं ता सहित मैनिपुलेट कला माने बोन टाको सेटअप भी करा होला हां ते एई जिंस तमर जिम रे कोन किसी डिस्कस हुए कि डिस्कस एते डीप रे हुए नहीं आज तुम प्रैक्टिकल देखिला जा भी हो व्यूअर्स मु सब चैनल रे कहे कि पोस्चर केयर दरकार बर्तमान मैडम को से आई मु सिखेली एवं से जो बसुथिले बा ठिया होथिले बा काम करथिले काना मैडम जने हाउस वाइफ एवं हाउस वाइफ थिबा जो वैरायटी काम करियो पड़े घरे जोटा से केबे इंपोर्टेंस देई पार नथिले चाहिले भी करू पार नथिले तो बर्तमान आज मु सिखेली हो धन्यवाद।